तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 10 जानवरों के बारे में जो दुनिया से खत्म होने वाले हैं। नंबर 1 एमा लेपर्ड। ये जानवर चीन, रूस, उत्तर कोरिया में पाया जाता है। अनुमान है कि दुनिया में लगभग 100 अमूर्त तेंदुए ही बचे हैं। नंबर 2 वैकिटा। वैक्विटा डॉल्फिन की एक प्रजाति है। ये केवल मैक्सिको में कैलिफोर्निया की खाड़ी के उत्तरी भाग में पाई जाती है। नंबर 3 साउला। ये केवल वियतनाम और लाओस के एनामाई पर्वतों में पाए जाते हैं। नंबर 4 जेवन राइनोसरस। ये केवल भारत के जावा में उजुंग कुलोन नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। ये इस दुनिया में केवल 70 बचे हैं। नंबर 5 सुमाट्रन ओरंगुटान। ये केवल इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप के उत्तरी सिरे पर रहते हैं। दुनिया में केवल 13,000 ही बचे हैं। नंबर 6 सुमाट्रन एलिफेंट। ये भी केवल इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप में पाए जाते हैं। दुनिया में इनकी संख्या केवल 2000 से 2500 ही बची है। नंबर 7 माउंटेन गोरिल्ला। ये विश्व में केवल 1063 ही बचे हैं। नंबर 8 पैंगोलिन्स। ये केवल चीन, सुंडा और फिलीपींस में पाए जाते हैं। नंबर 9 हॉक्सबिल सी टर्टल। ये पश्चिमी अटलांटिक भारत और हिंद प्रशांत महासागरों में पाए जाते हैं। नंबर 10 बंगाल टाइगर। ये केवल नेपाल, भारत, बर्मा, बांग्लादेश और भूटान में पाए जाते हैं।